ये है जी चपड़ियाल बाज़ार। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। और अभी हम चपड़ियाल बाज़ार से निकल रहे हैं। यहाँ पर हमने नाश्ता किया कि लोकल एक डिश है, पता नहीं घुंगड़ी कहते हैं, उर्दू में क्या कहते हैं इसको मुझे समझ नहीं आ रहा, लेकिन यहाँ पर एक जगह पे रुका हुआ हूँ और ये रोड है। अभी हम बालूसर इसको कहते हैं और मैं